ब्रेथ साउंड्स। अगर हमारे लंग में एयर जाएगी तो कुछ न कुछ वाइब्रेशन होगा, कुछ न कुछ क्या होगा, टर्बुलेंस होगा एयर फ्लो का, जिसकी वजह से हमें कोई पर्टिकुलर साउंड सुनाई देगी। ठीक है, तो अगर हम लोग जिंदा होंगे तो हम लोग ब्रीथ करेंगे, एयर बॉडी के अंदर जाएगी, वोकल कॉर्ड को भी हिलाएगी और एक टर्बुलेंस फ्लो होगा एयर का, उसको हम लोग सुन पाएंगे। उस टर्बुलेंस से जो वाइब्रेशंस होंगे वो साउंड में कन्वर्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पे लिख लेते हैं ब्रेथ साउंड्स होते क्या हैं। ब्रेथ साउंड्स are produced by vibrations of the vocal cord, vibrations of the vocal cord due to turbulent flow of air, turbulent flow of air। ठीक है, अगर कोई इंसान मर जाता है तो डॉक्टर स्टेथ लगा के देखते हैं, कोई रेस्पिरेटरी साउंड नहीं आ रहा है, कोई हार्ट साउंड नहीं आ रहा है और उसकी प्यूपिल फुली डायलेट हो गई, तो हम लोग डिक्लेयर कर देते हैं पेशेंट मर गया है। ठीक है, ब्रेथ साउंड्स की अगर बात करें हम लोग, इसके पहले भी मैंने कहा था ब्रीदिंग के दो फेजेस होते हैं। ब्रीदिंग के दो फेजेस होते हैं, एक आपका होता है जब एयर अंदर जाती है, दैट इज इंस्पायरेशन, और दूसरा जब एयर बाहर जाती है, हम लोग कहते हैं एक्सपायरेशन, है ना। एयर इन, एयर आउट। इन आउट का मतलब बॉडी या लंग मान सकते हैं आप लोग। एक चीज मैंने बहुत पहले बताई थी, इंस्पायरेशन इज लॉन्गर, ठीक है, और एक्सपायरेशन इज शॉर्टर। ठीक है, लगभग 3 टाइम्स ज्यादा होता है आपका इंस्पायरेशन। ठीक है, तो ये हम लोग कह देंगे 3:1। और यहाँ पे बीच में लिख लेते हैं इंस्पायरेशन जैसे ही खत्म होगा तुरंत पेशेंट में एक्सपायरेशन स्टार्ट हो जाएगा। देयर इज यूजुअली नो गैप बिटवीन इंस्पायरेशन एंड एक्सपायरेशन। ठीक है, तो ब्रीदिंग के दो कंपोनेंट होते हैं, जब हम लोग एयर अंदर लेते हैं इंस्पायरेशन और जब एयर बाहर रिलीज करते हैं एक्सपायरेशन। ठीक है, कोई जिंदा इंसान होगा तभी वो सांस ले सकता है। तो इंस्पायरेशन इज एक्टिव प्रोसेस, एक्टिव प्रोसेस। ठीक है, जैसे मान लीजिए अगर इस एयरवे से एयर अंदर गई है तो इंस्पायरेशन एक्टिव है, तो इसको वो क्या कर सकता है, वाइडन कर सकता है। ठीक है, दूसरी तरफ अगर हम लोग कहें एक्सपायरेशन, तो ये आपका पैसिव प्रोसेस है, सिंपली एयरवे कोलैप्स हो जाएगा और एयर आपकी बाहर चली जाएगी। एक्टिव एंड पैसिव प्रोसेस काफी सिंपल है। इतना बताने का मतलब है, तभी हम लोग ब्रीदिंग साउंड और लंग की पैथोफिजियोलॉजी जान पाएंगे। ठीक है, तो अभी तक बहुत सिंपल बताया है। ब्रीदिंग के दो फेजेस हैं, इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन। इंस्पायरेशन में एयर अंदर जाएगी, हम लोगों की बॉडी में ऑक्सीजन पहुंचेगी और ये लॉन्गर होगा। एक्सपायरेशन हमारा शॉर्टर होगा और कार्बन डाइऑक्साइड आपका बॉडी से बाहर जाएगा। इंस्पायरेशन इज 3 टाइम्स लॉन्गर देन एक्सपायरेशन। जैसे ही इंस्पायरेशन खत्म होगा तुरंत एक्सपायरेशन स्टार्ट हो जाएगा, देयर विल बी नो गैप। अगर मैं यहाँ पे ब्रीदिंग का एक वो बनाऊं, ये आपका इंस्पायरेशन है और फिर यहीं से आपका एक्सपायरेशन है। ठीक है, इंस्पायरेशन आपका बड़ा है और एक्सपायरेशन आपका क्या है, छोटा है। 3 है, 1 है, बीच में नो गैप है। ये नॉर्मल ब्रीदिंग है, नॉर्मल ब्रीदिंग है जिसमें इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन है, कोई बीच में गैप नहीं है। जैसे इंस्पायरेशन खत्म होगा तुरंत एक्सपायरेशन स्टार्ट हो जाएगा। नॉर्मल ब्रीदिंग है और जो साउंड हम लोग सुनते हैं ऐसे लगता है कि बाग में बगीचे में पत्ते हिल रहे हैं, सर सर की आवाज आती है, वेसिकुलर ब्रेथ साउंड्स। ठीक है, नॉर्मल ब्रीदिंग से जो नॉर्मल साउंड सुनाई देता है स्ट्रेस लगाने के बाद, उन्हीं को हम लोग कहते हैं वेसिकुलर ब्रेथ साउंड्स। ठीक है, बहुत ही सिंपल है, इसमें कोई बहुत बड़ा लॉजिक नहीं लगने वाला है। ठीक है, चलिए तो यहाँ पे एक डायग्राम इंसर्ट कर देते हैं, फिर आगे चलते हैं ताकि तुम लोगों के लॉन्ग टर्म मेमोरी में चीजें रहें। इस तरीके से आप लोग देखते हो स्टेथ लगा के लोग ऑस्कल्टेशन करते हैं। आई रियली डाउट कि वो लोग कुछ सुनते भी हैं कि नहीं सुनते हैं। ठीक है, यहाँ पे स्टेथ लगा के ये लोग ब्रीदिंग साउंड सुनना चाह रहे हैं।
ये दोनों लोग डॉक्टर का मॉडल ज्यादा लग रहे हैं, मुझे लगता है सूट किया गया है स्पेशली। और यहाँ पे एक डायग्राम इंसर्ट कर देते हैं ताकि थोड़ा सा आउटलाइन और बढ़ जाए। ठीक है, स्टेप्स लगा के यहाँ पे हम लोग पेशेंट के ब्रीदिंग साउंड सुनना चाह रहे हैं। ठीक है, अब यहाँ पे एक चीज आप लोग देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये आपका ट्रैकिया है और ये आपके ब्रोंकस हैं, राइट और लेफ्ट ब्रोंकस। ये लंग फील्ड्स हैं, लंग फील्ड्स, ये भी आपके लंग फील्ड्स। ये आपका स्टेथोस्कोप है जो तुम लोग पहचान लिए थे, पता नहीं कैसे। अब यहाँ पे जब मैंने बेसिक आपको बता दिया है, ब्रीदिंग के दो फेजेस होते हैं, इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन। तो यहाँ पे ब्रीदिंग लिखते हैं और यहाँ पे हम लोग लिख लेते हैं या ब्रेथ साउंड्स लिख लेते हैं। नॉर्मल हो सकते हैं और एबनॉर्मल हो सकते हैं। नॉर्मल कितना सिंपल है, हमने आपसे कहा कि नॉर्मल साउंड्स को हम लोग कहते हैं वेसिकुलर ब्रेथ साउंड्स। वेसिकुलर ब्रेथ साउंड्स। देखो, मैं क्लिनिकल की क्लास से उतना ही बताऊंगा जितना तुम्हारे काम का हो। ठीक है, दूसरी तरफ अगर मैं कहूं ये एबनॉर्मल है, एबनॉर्मल ब्रेथ साउंड्स, एबनॉर्मल ब्रेथ साउंड्स, तो ये यहाँ पे मैं आपसे बात करूंगा, इसी को हम लोग कहते हैं ब्रोंकियल ब्रेथ साउंड्स। ठीक है, नोन एज ब्रोंकियल। ऐसे लगेगा किसी हॉलो पाइप में कोई इंसान एयर ब्लो कर रहा है, ब्रोंकियल ब्रेथ साउंड्स। ठीक है, काफी सिंपल चीज पढ़ रहे हैं। तो यहाँ पे अगर इसके कैरेक्टर की बात करें तो हम लोग कहते हैं लो पिच रस्टलिंग इन नेचर। वही जैसे बता रहे थे कि जैसे पत्तियां वगैरह हिल रही हों, लो पिच्ड। एक दूसरे का सुन लेना, इसको मैं नहीं सुना रहा हूँ, ये नॉर्मल है। स्टेथ भी होगा, तुम लोगों के पास अपना लंग भी होगा और सामने वाले का लंग और हार्ट होगा, देख सकते हो। लो पिच्ड एंड रस्टलिंग इन नेचर, रस्टलिंग इन नेचर। लेकिन जब ब्रोंकियल की बात करते हैं तो हम लोग कहते हैं कि एयर जैसे किसी पाइप से गुजर रही है। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग कहते हैं एयर सीम्स टू ट्रेवल थ्रू हॉलो पाइप। ठीक है, ये एबनॉर्मल है, लेकिन ये साउंड ट्रैकिया के ऊपर नॉर्मली मिलती है क्योंकि ट्रैकिया तो हॉलो ही होती है। नॉर्मली हर्ड ओवर ट्रैकिया, है ना, क्योंकि ट्रैकिया इटसेल्फ इज अ हॉलो पाइप। बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर है, नहीं समझ में आएगा तो कोई चीज पूछ लेना। ठीक है, तो नॉर्मल अगर हम लोग वेसिकुलर की बात करते हैं तो हम लोग क्या बात करते हैं यहाँ पे, नॉर्मल वेसिकुलर में एक फेज इंस्पायरेशन का होगा और दूसरा फेज एक्सपायरेशन का होगा। इंस्पायरेशन, एक्सपायरेशन, नो गैप, और इंस्पायरेशन आपका 3 टाइम्स लॉन्गर है एक्सपायरेशन से। ब्रोंकियल में उल्टा हो जाता है, एक्सपायरेशन बड़ा हो जाता है, इंस्पायरेशन छोटा हो जाता है। एक्सपायरेशन या इंस्पायरेशन दोनों बराबर भी हो गए तो आपके ब्रोंकियल ब्रेथ साउंड्स हैं, और दोनों के बीच में एक गैप हो जाता है। आइए देखते हैं, अगर यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे हम लोग कह देंगे ये इंस्पायरेशन है, बीच में एक गैप आ गया और ये एक्सपायरेशन है। इंस्पायरेशन, एक्सपायरेशन, यहाँ पे मैंने कह दिया दोनों बराबर हो गए, 1:1 हो गए, और बीच में क्या मिल गया, गैप मिल गया। ठीक है, इसका मतलब एक्सपायरेशन यहाँ पे प्रोलॉन्ग्ड हो गया, कुछ न कुछ ऑब्स्ट्रक्शन है जिसकी वजह से एक्सपायरेशन आपका लॉन्गर है, और जो कैरेक्टर ऑफ साउंड होगा वो कैसा होगा, वो होगा आपका जैसे हॉलो पाइप में कोई इंसान फूंक मार रहा हो या एयर ब्लो कर रहा हो। ठीक है, तो जो बॉडी में ब्रेथ साउंड्स होते हैं वो दो टाइप के होते हैं, एक आपका वेसिकुलर हो गया, दूसरा आपका हो गया कैसा, ब्रोंकियल। इनको सुनाने से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि कभी कभी बॉडी में एडेड ब्रेथ साउंड्स होती हैं। मतलब चलो ब्रोंकियल साउंड मिल गया और वेसिकुलर मिल गया, कभी कभी इनके बियॉन्ड भी कुछ साउंड्स मिलते हैं डिफरेंट पैथोफिजियोलॉजीज में। जब निमोनिया और अस्थमा पढ़ेंगे तो उनकी बात बहुत डिटेल में करेंगे। अभी मैं यहाँ पे एक हेडिंग डाल देता हूँ, एडेड ब्रेथ साउंड्स। एडेड, इनके अलावा
एडेड ब्रेथ साउंड्स। ठीक है, अब एडेड ब्रेथ साउंड्स में हम लोग तीन चीजों की बात करते हैं। एक कहते हैं क्रेप्ट्स, जिनको हम लोग कहते हैं रेल्स, जिनको हम लोग क्या कहते हैं, और क्रेप्ट्स हो गए, रेल्स हो गए, या क्रैकल्स, जो मैंने आपको बताया था पॉलीथीन वगैरह मान लीजिए आप मैनिपुलेट कर रहे हो। दूसरा हम लोग कहते हैं कि पेशेंट में व्हीजिंग हो रही हो या पेशेंट को रोंकाई आ रहे हो। ठीक है, तो दूसरे साउंड आपके ये होते हैं। तो हम लोग एडेड साउंड की भी बात कर लें, मोर और लेस क्रेप्ट, रेल्स, क्रैकल्स एक चीज होते हैं, और रोंकाई और व्हीजिंग एक चीज होते हैं। यहाँ पे हम लोग कहते हैं ये सारी साउंड्स आपकी डिसकंटिन्यूअस हैं, लगातार नहीं आती। जैसे इंसान कोई खर्राटा लेता है तो आवाज कैसी होती है, कंटिन्यूअस होती है। ठीक है, तो जैसे मान लीजिए यहाँ पे है, ये कंटिन्यूअस साउंड्स हैं। ठीक है, तो ब्रेथ साउंड्स में कुछ एडेड साउंड्स होते हैं, वेसिकुलर साउंड चल रही होगी लेकिन उसके बीच बीच में कुछ और साउंड आ जाएंगे, आप कहते हो एडेड साउंड। अगर ये डिसकंटिन्यूअस है तो ये आपके क्रेप्ट, रेल्स या क्रैकल्स हैं। अगर ये कंटिन्यूअस हैं तो ये आपके क्या हैं, व्हीजिंग या रोंकाई है। अब देखो यहाँ पे एक डायग्राम बनाना और जरूरी हो गया है, तुम लोग इस डायग्राम को पहले से जानते हो। ये आपका ट्रैकिया है, ये राइट और लेफ्ट मेन ब्रोंकस हैं, और फिर उसी के आगे आपके ब्रोंकियोल्स निकले होंगे। ब्रोंकस डिवाइड करेगा ब्रोंकियोल्स में, और फिर लास्ट बट नॉट द लीस्ट हम लोग कहते हैं पेशेंट में एयर सैक्स होते हैं, जिनको आप लोग कहते हो एल्वियोलाई हैं। ठीक है, तो ये आपका हो गया ट्रैकिया, ये आपका हो गया ब्रोंकस, ये भी, और ये सब हो गए आपके ब्रोंकियोल्स, ब्रोंकियोल्स, और ये आपके हो गए एल्वियोलाई। ठीक है, बहुत सिंपल है। अगर मैं कहूं ये आपका ट्रैकियो ब्रोंकियल ट्री है और इसमें कुछ ना कुछ चेंजेस आ जाएंगे, ट्रैकियो ब्रोंकियल ट्री। अब यहाँ पे मैं कह दूं जो एल्वियोलाई है, ये आपका एल्वियोलाई है, जहाँ पे एयर सैक्स हम कह सकते हैं, एयर एक्सचेंज होगा एल्वियोलाई। अगर मान लीजिए मैंने कह दिया यहाँ पे लिक्विड भर गया, कुछ पानी भर गया, फ्लूइड, तो अगर यहाँ पे पानी भर गया, इसी को हम लोग कहते हैं पेशेंट को निमोनिया हो गया है। ठीक है, अब जब हम लोग एयर यहाँ पे इंस्पिरेशन में लेंगे तो यहाँ पे कुछ न कुछ बुलबुले बनेंगे एयर, और फिर एयर आपकी ऑक्सीजन बॉडी में चली जाएगी, तो यहाँ पे बबल बनेंगे और बबल फूटेंगे, बबलिंग होगी, जिसकी वजह से हमें क्रेप्ट सुनाई देंगे, या जिसकी वजह से हमें डिसकंटिन्यूअस साउंड सुनाई देंगे, क्रैकल्स। ठीक है, और दूसरी तरफ मैं कह रहा हूं कि जो ये आपका ट्री है ट्रैकियो ब्रोंकियल, मान लीजिए मैंने कह दिया ये ब्रोंकियोल था और ये एल्वियोलाई है, ब्रोंकियोल और ये आपका एल्वियोलाई है। समझना ध्यान से, ब्रोंकियोल और एल्वियोलाई हैं। जब मैंने कहा कि पेशेंट इंस्पायरेशन कर रहा है, एयर इन जा रही है, मतलब इंस्पायरेशन, तो ये आपका एक्टिव प्रोसेस है, ये डायलेट हो गया और एयर आराम से अंदर चली गई। ठीक है, लेकिन अगर मैं कहूं यहाँ पे ये नैरो हो गई हैं चीजें, ये इस तरीके से यहाँ पे आपका काफी नैरो हो गया है, तो इंस्पायरेशन में तो एयर चली आएगी, क्योंकि इंस्पायरेशन में ये वाइड हो जाएगा। एक्सपायरेशन में एयर जाने में दिक्कत होगी, क्योंकि एक्सपायरेशन क्या है, पैसिव है, ये इसको डायलेट नहीं कर पाएगा। एक्सपायरेशन पैसिव है, तो इसका मतलब डिफिकल्टी होगी एक्सपायरेशन में, और एक्सपायरेशन वाला फेज आपका लॉन्गर हो जाएगा। और दूसरी चीज है, नैरो पाइप से एयर जाएगी तो आपको साउंड आएगी। ठीक है, साउंड लाइक समथिंग पासिंग थ्रू नैरो स्पेस, पासिंग थ्रू नैरो पाइप, यही आपका व्हीजिंग है और यही आपका क्या है, व्हीजिंग है, यही आपका रोंकाई है। थोड़ा बहुत दोनों में डिफरेंस होता है फ्रीक्वेंसी का। ठीक है,
हम लोग कभी-कभी कहते हैं रोंकाई म्यूजिकल है, व्हीजिंग नॉन म्यूजिकल है, लेकिन म्यूजिकल कोई भी हो सकता है इनमें से। तो यहाँ पे 2 कैटेगरी बना देते हैं, फिर आप लोगों को एक वीडियो दिखाते हैं। एडेड साउंड में एडेड साउंड की अगर बात करें, एडवेंटिशियस साउंड भी कहते हैं, तो मेनली यहाँ पे क्रेफ्ट्स मिलेंगे और क्रेफ्ट्स मिलेंगे किसी पेशेंट को, एग्जाम्पल मान लो निमोनिया हो गया। दूसरी तरफ मैं कहता हूँ किसी को व्हीज मिलेगा, कंटीन्यूअस साउंड हो गया, पेशेंट को मान लो अस्थमा है। ठीक है? अब यहाँ पे कुछ आप लोग वीडियोज़ देख लीजिए, ठीक है? और साउंड इंटरप्रेट करके बताइए कि क्या सुनाई दे रहा है। पहले मैं आपको सुनाई दे दिलवा रहा हूँ क्रैकल्स, ठीक है? या व्हीजिंग पहले सुन लो, डरोगे तुम लोग इस साउंड सुन के। काफ़ी डरावनी साउंड है, मुझे उम्मीद है सबने इंटरप्रेट किया। कंटीन्यूअस साउंड है, ऐसे लग रहा है पेशेंट करा रहा है ना? और ये देखिए ये क्रेप्ट्स हैं, जैसे किसी को निमोनिया हो गया। In this video, we're going to talk about crackles, and whether it's fine crackles or coarse crackles, I want you to think fluid in lungs. You can hear these in all different spots, usually in the bases. डिसकंटिन्यूअस साउंड्स हैं, कोर्स साउंड्स हैं। ऐसे लग रहा है फेफड़े में कोई चीज़ फँस रही हो। तो यहाँ पे यही मैं आपसे बताना चाह रहा हूँ कि अगर आपके एडेड साउंड्स होंगे निमोनिया में, तो ये क्रेप्ट होंगे, डिसकंटिन्यूअस होंगे, है ना? आप लोगों ने अभी जस्ट सुना हुआ है। लेकिन अगर अस्थमा की बात हो तो ऐसे लगेगा एयर नैरो पाइप से जा रही है, फँस-फँस के बड़ी मुश्किल से निकल रही है, तो ये आपकी कंटीन्यूअस साउंड होगी। कभी म्यूजिकल भी हो सकती है, उसका ज़िक्र करेंगे। तो मेनली हम लोग एडेड साउंड में क्रेप्ट और व्हीज देखते हैं, और नॉर्मल और एब्नॉर्मल ब्रेथ साउंड्स में अगर हम लोग बात करें तो मेनली हम लोग देखते हैं वेदर इट इज़ वेसिकुलर साउंड या आपका ये ब्रोंकियल साउंड है। दोनों में मैंने बताया इंस्पायरेशन, एक्सपायरेशन से 3 टाइम्स बड़ा होता है, देयर इज़ नो गैप, और यहाँ पे इंस्पायरेशन, एक्सपायरेशन इक्वल हो जाते हैं एंड देयर इज़ गैप इन बिटवीन, चैट सेक्शन।